Hey guys, my name is Sahil Gera and welcome back to the part 5 of our Indian hair care series. तो guys, फर्स्ट पार्ट में हमने बात करी थी एक बेसिक सिंपल रूटीन के बारे में जिसका नाम था OSC रूटीन, जो कि हर किसी को फॉलो करना अपनी लाइफ में बहुत ज्यादा जरूरी है। सेकंड पार्ट में हमने बात करी थी आपके फेस शेप के हिसाब से आपका हेयर स्टाइल कैसा होना चाहिए, उसके बारे में बात करी थी। थर्ड पार्ट में हमने हेयर फॉल, रिसीडिंग हेयर लाइन और ग्रे हेयर के बारे में बात करी थी। एंड फोर्थ पार्ट की आप अपने बालों में एक बढ़िया सा फेड हेयर कट कैसे अचीव कर सकते हो, मैक्सिमम वॉल्यूम कैसे अचीव कर सकते हो, आपको ब्लो ड्राई कैसे करना है। एंड फिफ्थ पार्ट जो कि आज का पार्ट है, आज गाइस वी आर गोना डू अ Q&A सेशन। एंड जेन्युइनली यार मजा आ गया यार, इतना बढ़िया लेवल का आपने रिस्पांस दिया, इतना अच्छे आपने एंगेजिंग क्वेश्चंस पूछे, मतलब जेन्युइनली मजा आ गया यार। एंड गाइस ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे और वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर आपको लगता है कि हमारा कंटेंट काफी इंफॉर्मेशनल और प्रैक्टिकल है तो आपने सब्सक्राइब भी करना है और साथ में बेल आइकन भी दबाना है। एंड गाइस विदाउट वेस्टिंग एनी मोर ऑफ टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। तो कमिंग ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 1 इज, अगर आपका ड्राई या ऑयली स्कैल्प है तो आपको OSC रूटीन कितनी बार करना है और कैसे करना है, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या रहेगी और मैं खुद पर्सनली क्या यूज करता हूं। तो गाइस इसका मैं बहुत ही सिंपल और लॉजिकल आंसर दूंगा। अगर आपका ड्राई स्कैल्प है दैट मींस उसमें मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट है, तो आपने उसको मॉइस्चर प्रोवाइड करना है विद द हेल्प ऑफ ऑयलिंग। तो हफ्ते के अंदर आप 2 या 3 बार ही ऑयलिंग कर सकते हो और शैम्पूइंग कंडीशनिंग आप एक बार भी करो, दैट इज इनफ। अगर आपका ऑयली स्कैल्प है दैट मींस उसके अंदर मॉइस्चर ऑलरेडी प्रेजेंट है, आपको और प्रोवाइड करने की जरूरत नहीं है। तो ऑयलिंग अगर आप वीक में एक बार भी करो या 2 वीक्स में एक बार भी करो तो दैट इज ऑल्सो इनफ, बिकॉज आपके बालों को ऑलरेडी लुब्रिकेशन मिल रही है। एंड गाइस जब आप ऑयलिंग करते हो तो कोशिश करना कि आप थोड़ा अच्छे से इसको मसाज करो ताकि ब्लड सर्कुलेशन काफी तेज हो, जो कि आपको अल्टीमेटली हेल्प करती है आपकी हेयर ग्रोथ के अंदर। तो गाइस मैं पर्सनली खुद कौन से प्रोडक्ट्स यूज करता हूं अपने OSC रूटीन के अंदर, तो गाइस मैं आपको बताऊं, ना मेरा ज्यादा ड्राई स्कैल्प है ना मेरा ऑयली स्कैल्प है, बिल्कुल मिडल में है स्कैल्प मेरा, जिसमें मेरे को किसी भी टाइप की प्रॉब्लम्स नहीं होती। तो मैं क्या करता हूं, फर्स्ट वीक में मैं नेचुरल आइटम्स यूज करता हूं जैसे कि एग्स वगैरह हो गए, और सेकंड वीक में मैं प्रोडक्ट्स वगैरह यूज कर लेता हूं, इससे एक बैलेंस मेंटेन रहता है और मेरे लिए बिल्कुल सही चीज काम करती है वो। सो कमिंग ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 2 व्हिच इज, OSC रूटीन जो है वो वीकेंड्स पे कर लेते हैं, बट नॉर्मल वीकडेज में हमको किस तरीके से अपने बाल वॉश करने चाहिए। तो गाइस ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, तो मैं आपको सिंपली बताऊं कि देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन मेन एंड वुमेन। अब वुमेन के बाल जो है वो काफी ज्यादा लंबे होते हैं और अगर वो उसको वॉश करे तो उसको सूखने में काफी ज्यादा टाइम लगता है, जो कि उनके लिए प्रैक्टिकल नहीं होता। दैट इज द ओनली रीजन वो ज्यादा वॉश नहीं करते, बट मेन कैन डेफिनेटली अफोर्ड इट। हमारे बाल जो है वो काफी छोटे होते हैं और उसको सूखने में ज्यादा टाइम नहीं लगता, सो डेफिनेटली इट इज ओके अगर आप नॉर्मल डेज में भी अपने बाल जो है वो पानी से वॉश करो, दैट इज मस्ट फॉर अस। नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, और जिसने भी ये क्वेश्चन पूछा बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है। तो हम जब OSC रूटीन करते हैं उसमें हम एग्स और दही अप्लाई करते हैं, तो उसकी वजह से ऑफ कोर्स हमारे बालों में स्मेल आती है, तो उसके साथ हमने डील कैसे करना है और डैंड्रफ की प्रॉब्लम के साथ हमने कैसे डील करना है। जब आप OSC रूटीन कर लो, आपने लेना है थोड़ा सा रोज वाटर और उसको अपने बालों पे अप्लाई कर देना है, और जो फ्रेग्रेंस की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल चली जाएगी। प्लस उसके और भी बेनिफिट्स है, आपके स्कैल्प के लिए बहुत अच्छा है। जिन लोगों को इचिंग होती है, जिन लोगों को डैंड्रफ की प्रॉब्लम होती है, उनके लिए वो बहुत ही बढ़िया चीज है। और ये चीज आपको डेफिनेटली पता होगी, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको दही से हेड वॉश इसलिए किया जाता है ताकि उनके बालों की क्वालिटी अच्छी आए, उनका स्कैल्प जो है वो न्यूरिश हो। तो सिमिलरली हमने भी वही चीज करनी है। तो जिन लोगों को डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, दही इज द आंसर फॉर दैट। अगर आप इसको रेगुलरली यूज करो आपके लिए प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। साथ में आपने रोज वाटर भी लगाना है, वो भी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। नाउ कमिंग ऑन टू द क्वेश्चन नंबर 4 व्हिच इज, क्या हमें वैक्स रेगुलर बेसिस पर यूज करनी चाहिए अपने बालों को स्टाइल करने के लिए? तो गाइस डेफिनेटली नॉट। आपको जैसे पता है उसके अंदर बहुत सारे केमिकल्स होते हैं जो कि हमारे बालों के लिए काफी ज्यादा हार्मफुल होते हैं। तो मैं आपको यही चीज रेकमेंड करूंगा कि डेली अगर अवॉइड कर सकते हो तो करो, बट अगर आप चाहते हो कि आप अपने बाल हमेशा स्टाइल रखो तो आपको 3 चीजों का ध्यान रखना है। पहली चीज जो कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, आपने एक प्री स्टाइलर यूज करना है जो कि हमारा मोरक्कन आर्गन ऑयल, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत बेनिफिशियल है, हमको केमिकल से प्रिवेंट करके रखता है। तो आपने वो यूज करना है जो कि नॉन स्टिकी हो। बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सेकंड चीज, जब आप वैक्स वगैरह यूज करते हो तो मेक श्योर कि आप उसको स्कैल्प पर मसाज मत करो। अगर आपको लगाना है कि ऊपर ऊपर से लगा लो, उससे आपके बाल भी सेट हो जाएंगे और आपका जो स्कैल्प है वो डैमेज नहीं होगा। एंड थर्ड थिंग, अगर आप वैक्स वगैरह डेली यूज करते हो तो आपने मेक श्योर करना है कि एट द एंड ऑफ द डे आपने वो केमिकल्स को रिमूव कर देना है। आपने अपना हेड वॉश करना है, चाहे सिंपल पानी से करो या हल्का सा शैम्पू यूज कर लो, बट केमिकल्स रिमूव होने चाहिए, आपने उसको रेस्ट नहीं करने देना। सो कमिंग ऑन द क्वेश्चन नंबर 5, और जिसने भी एक क्वेश्चन पूछा बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है, तो हम अपने बालों की स्टाइलिंग किस तरीके से कर सकते हैं विदाउट एनी हेयर ड्रायर, विदाउट एनी स्टाइलिंग प्रोडक्ट। तो गाइस ये बिल्कुल पॉसिबल है और इसमें हम ओल्ड स्कूल मेथड अप्लाई करेंगे। तो आज से 8 साल पहले हेयर ड्रायर जो होता था वो एक लग्जरी आइटम की तरह फॉर्म होता था। जो मैंने घर वालों को बोला कि मेरे को हेयर ड्रायर चाहिए तो उन्होंने साफ सीधा मना कर दिया कि नहीं लेना,
ना, तो मैं देसी तरीका क्या करता था, तो जब मैं स्कूल जाता था तो मैं क्या करता था, थोड़ा सा लेता था कोकोनट ऑयल की ड्रॉप्स और उसके अंदर पानी मिक्स करता था और उसको अच्छे से मसाज करता था अपने बालों में, जिससे कि कहीं ना कहीं तक वॉल्यूम क्रिएट होता था। और ब्रश में इस फॉर्म में करता था कि मेरे बाल वो खड़े हो जाए, जिससे कि एक स्टाइलिंग थोड़ी बहुत हो जाती थी, और अगर उसको ढंग से स्टाइल करो तो हो भी जाते थे। आप भी एक बार ये चीज ट्राई करना, शायद आपके लिए काम कर जाए। वेल गाइस, दिस वाज अ वीडियो फॉर टुडे एंड आई होप आज की वीडियो आपको काफी ज्यादा इंफॉर्मेशनल और हेल्पफुल लगी हो। तो आपने इस वीडियो को लाइक करना है और मेक श्योर कि आपने सब्सक्राइब कर दिया हो। और गाइस, मुझे काफी लोगों ने बोला कि अपनी पर्सनल लाइफ भी थोड़ी सी दिखाओ, तो गाइस मैं आपको बताता हूं, इंस्टाग्राम पे मैं बहुत ज्यादा एक्टिव हूं। वहां मैं रेगुलर अपडेट्स वगैरह डालता हूं, अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ चीजें डालता रहता हूं। जो चीज मैं यूट्यूब पे भी शेयर नहीं करता वो मैं इंस्टाग्राम पे करता हूं। तो लिंक मैं डाल रहा हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। माय इंस्टाग्राम हैंडल इज द डायनामाइट मेल। उस लिंक पर फॉलो करके मेरे साथ इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर लो, और बहुत ही जल्दी हम एक लाइव Q&A सेशन करेंगे जिसके अपडेट्स आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएंगे। सो स्टे ट्यून एंड थैंक यू सो मच गाइस फॉर वाचिंग दिस वीडियो। इट इज ऑलवेज अमेजिंग टू सी यू गाइस। अपना ध्यान रखो, अपने बड़ों का भी ध्यान रखो, एंड आई विल सी यू गाइस इन माय नेक्स्ट वीडियो।